नमस्कार दोस्तों। इस समय मैं लोकार्ट के पेड़ के नीचे हूँ और ये पेड़ देखिए, इस पे हरे और पीले कलर के फल लगे हुए हैं। हरा फल पक के पीला हो जाता है और बसंत ऋतु में इसके फल होते हैं और बहुत खट्टे मीठे इसका फल लगता है। इसमें बड़े पोषक तत्व ज़्यादा होते हैं, विटामिन बी, सी, ए, और इसमें जिंक होता है। ये बहुत ही फायदेमंद फल होता है और इसकी पहचान देखिए, इसके लंबे लंबे पत्ते होते हैं और ये जापान का फल कहा जाता है, लेकिन इंडिया में आजकल आपको बाजारों में ये लोकार्ट का फल दिख जाएगा।